Subscribe now and press the bell icon. Never miss an up. तो हेलो गाइस, आ गए हम अपनी लोकेशन पर अगेन। तो आज कुछ नया करने वाले हैं और नया एक्सपेरिमेंट और नई वीडियो के साथ में आपका स्वागत है सबका। तो बने रहिए हमारे साथ में और देखिए आगे नया वीडियो। बॉक्स जो कि पूरी तरह से जल चुका है और इसमें भी कुछ नहीं है, अभी ये किसी काम का नहीं है हमारे। और ये रहा मिक्सर जिसका कचूमर बन चुका है, फाइनली ये फट चुका है और जल रहा है अभी तक। और ये रहा। तो गाइस अभी आज के लिए बस इतना सा ही और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और ये हमारे दोस्त A few moments later. आज का एक्सपेरिमेंट हो चुका है और ये हमारे एक्सपेरिमेंट करने वाले इन्होंने ही आइडिया दिया था, वैसे आइडिया ये हमारा नहीं था। और ये हमारे मित्र प्रकाश नाम है इनका। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय। और इसी तरह के एक्सपेरिमेंट आपको मिलते रहेंगे। अगर आपको पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करिएगा। और ऐसे ही वीडियो हम बनाते रहेंगे नए नए एक्सपेरिमेंट के साथ में।